नमस्कार दोस्तों, शंकर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी को मैं स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग ठीक ही होंगे। दोस्तों, आज हम फिर आपके सामने समसोनिक एम्पलीफायर डेक लेकर आए हैं। इसमें एक चैनल बज रहा है और एक चैनल नहीं बज रहा है। तो मैं अभी आपको चेक करके दिखा रहा हूँ कि देखिए इसमें क्या समस्या है। और ये देखिए, अभी डिस्प्ले पर लाइट आएगा और मैं डेक को ऑन कर चुका हूँ और इसमें डिस्प्ले पर लाइट आ चुका है। और ये इसको मैं मेमोरी लगा के चेक कर रहा हूँ कि कैसे ये बज रहा है। तो देखिए, मैं चेक करके आपको दिखा दे रहा हूँ कि कैसे बज रहा है ये, मगर एक चैनल जो है इसमें नहीं बज रहा है। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे वीडियो में बने रहिए। तब तक अब एक एक करके मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे कैसे समस्या इसमें आ रहा है। और बेस ट्रेबल भी काम कर रहा है और बैलेंस भी काम कर रहा है इसके, लेकिन इसमें सिर्फ एक चैनल काम नहीं कर रहा है। मैं इसमें दिखा दे रहा हूँ आपको, सिर्फ यही जो चैनल है लिफ्ट वाला, ये काम नहीं कर रहा है। तो इसमें बिल्कुल आवाज़ नहीं आ पा रही है सही से। मैं बैलेंस भी चेक कर रहा हूँ और बेस ट्रेबल भी चेक कर रहा हूँ और वॉल्यूम भी चेक कर रहा हूँ। और मैं इसको बॉडी को ओपन करूँगा और बॉडी को मैंने ओपन कर लिया है और दिखा रहा हूँ आपको कि क्या इसमें समस्या है। इसमें लगा है 4440 की आईसी। अभी मैं इसको चेक करूँगा कि इसमें क्या फॉल्ट है। तो डिजिटल मल्टीमीटर को डीसी रेंज पे सेट कर चुका हूँ, 20 रेंज पे। और इसके वोल्टेज में चेक करूँगा कि वोल्टेज इसमें कितना आ रहा है। तो 20 रेंज पे सेट हो चुका है और इसके काला पोल को मैं ग्राउंड में लगा दिया हूँ और लाल पोल को मैं पॉजिटिव चेक कर रहा हूँ। 12 वोल्टेज का इस पर जो जंपर होता है, 12 वोल्ट मिल रहा है कि नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ पे देखिए 15 वोल्टेज निकल रहा है करंट आउट ट्रांसफार्मर से। तो 15 वोल्टेज निकल रहा है और इसमें मैं देख रहा हूँ कि क्या समस्या अंदर से है कि आवाज़ नहीं आ रहा है। ये डेक भाई किसी के पास ले गया था लेकिन वहाँ नहीं बन पाया, तब ये डेक मेरे पास आया बनने के लिए। वो बता रहा कि एक ऐसी वो भी लगाया लेकिन ये फिर भी इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। इसमें पीछे से भी 2 रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो खैर इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और मैं देख रहा हूँ, अब देखिए ये जो वायर जो गया है स्पीकर का, तो यहाँ से स्पीकर का वायर गया है और प्लेट तक गया है, प्लेट तक ले। और यही जो है चैनल नहीं बज रहा है और राइट चैनल बज रहा है। तो मैं इसी पे चेक करूँगा वोल्टेज और कंटिन्यूटी सब चेक करूँगा इसी पे कि क्या समस्या है, कि इसमें समस्या क्यों है। कि देखिए बज नहीं रहा है। यहाँ पे वोल्टेज मैं चेक कर रहा हूँ कि वोल्टेज इस पर कितना आ रहा है। तो यहाँ पे वोल्टेज मैं देख रहा हूँ आईसी के 10 नंबर पिन पे, तो यहाँ पे वोल्टेज ठीक है, 15 वोल्टेज मिल रहा है। अब आईसी के 1 नंबर पिन पे एक वोल्टेज चेक करेंगे कि एक वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है दूसरे आईसी पे। तो देखिए यहाँ पे एक वोल्टेज मिल रहा है और यहाँ पे एक वोल्टेज में देखें तो यहाँ पे एक वोल्टेज नहीं मिल रहा है। और दूसरे नंबर आईसी पे एक वोल्टेज मिल रहा है पहले नंबर पिन पे। और 5 नंबर पिन पे चेक कर रहा हूँ तो 15 वोल्टेज मिल रहा है और पहला आईसी के 5 नंबर पिन पे भी 15 वोल्टेज मिल रहा है। राइट आईसी पे वोल्टेज सही मिल रहा है, लेकिन लिफ्ट जो चैनल होता है आईसी वाली, इसी पे वोल्टेज आईसी पे नहीं मिल पा रहा है सही से। तो मैं इसी को अभी देख रहा हूँ कि क्या इसमें समस्या है। तो यहाँ पे भी मुझे बार बार नज़र जा रहा है कि यहाँ पे वोल्टेज चेक कर रहा हूँ तो यहाँ वोल्टेज हमें नहीं मिल पा रहा सही से। जो राइट में सही वोल्टेज मिल रहा है और लेफ्ट में नहीं वोल्टेज मिल रहा है सही से। तो देखिए मैं मिला रहा हूँ बार बार दोनों को, एक ग्राउंड में लगा लिया हूँ एक पोल को। और आईसी इतना हीट हो रही है कि मैं अभी मोमबत्ती से चेक करूँगा, आपको दिखाऊँगा कि कितना ये आईसी हीट हो रही है। मोमबत्ती को लगाते समय बिल्कुल मोमबत्ती पिघल जा रहा है और आप देखिए कि किस प्रकार से तुरंत पिघल गया मोमबत्ती।
इतना हीट हो रहा है, ज़्यादा हीट हो रहा है कि हीट होने की वजह से लग रहा है कि आईसी ख़राब हो चुका है। लेकिन आईसी ख़राब इसमें नहीं हमको लग रहा है, क्योंकि आईसी इसमें लगा हुआ है पहले से, तो शायद आईसी ख़राब ही हो सकता है। तो पहले मैं आईसी लगाऊंगा नहीं, इसके पार्ट्स निकाल कर चेक करूंगा कि कोई पार्ट्स शॉर्ट तो नहीं है, कोई रेजिस्टेंस ख़राब तो नहीं है। तो इधर ही है, पहले नंबर पे कंडेंसर है, मैं देख रहा हूँ कंडेंसर कहीं ख़राब तो नहीं है। हो सकता है कि ख़राब ही हो सके या शॉर्ट हो, क्योंकि यहाँ पे वोल्टेज हमें सही नहीं मिल पा रहा है। और जो दाहिने हिस्से पे जो वोल्टेज था उसी के हिसाब से मैं वोल्टेज यहाँ पे चेक कर रहा हूँ। अब यहाँ पे वोल्टेज मैं देख रहा हूँ, तो देखिए जैसे मैं इसको निकाला हूँ ऐसे ही वोल्टेज मुझे यहाँ पे शो होने लगा है। यदि मैं इस आईसी से उस आईसी में तुलना करूँ वोल्टेज का, तो कंडेंसर निकालने के बाद अब वोल्टेज सही मिलने लगा है। तो लग रहा है ये कंडेंसर ये स्टार्टिंग कर रहा है। अब हल्का हल्का आवाज़ भी आने लगा है। तो पहले मैं इसको चेक कर लूँ कंडेंसर को कि कहीं ये शॉर्ट तो नहीं है। लेकिन ये हीट हो रहा है अभी तक, और ऑडियो बन नहीं रही उतनी सही से। और मैं डिजिटल मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पे सेट कर लिया हूँ। अब मैं इसे चेक करूँगा कि क्या ये बता रहा है। मैं क्लियर कर लूँ कि इसमें क्या दिक्कत है। ये कंडेंसर बिल्कुल तरह से शॉर्ट बता रहा है, ये बिल्कुल कंडेंसर शॉर्ट है। बीप की आवाज़ आ रही है, बीप की आवाज़ आने की वजह से ये कंडेंसर बता रहा है कि शॉर्ट है। यहाँ पे बीप नहीं बनाना चाहिए, लेकिन ये बीप बता रहा है। तो ये बिल्कुल ये शॉर्ट हो चुका है। और मैं देख रहा हूँ कुछ अंदर से भी निकला हुआ है लिक्विड। अब मैं दूसरा लगाऊंगा इसके 47 UF 16 वोल्ट का। तो इसके लगाने के बाद मैं चेक करूंगा कि ये बज रहा है कि नहीं बज रहा है, क्योंकि यहाँ पे 16 वोल्ट का है, 25 वोल्ट का लगा सकते हैं, 50 वोल्ट का भी लगा सकते हैं। तो मैं इसे फ़िलहाल में लगा कर चेक करूंगा कि बज रहा है कि नहीं बज रहा है। यदि बज रहा है तो 25 वोल्ट का भी लगा सकते हैं। तो पहले मैं लगा लूँ, इसके बाद मैं चेक करूँ कि क्या इसमें आवाज़ साफ क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही है। यदि आवाज़ साफ क्लियर नहीं आएगा तब देख रहे हैं कोई फॉल्ट तो नहीं है। अब मैं वोल्टेज चेक करूँगा कि यहाँ पे अब वोल्टेज लगाने के बाद क्या आ रहा है। डेक बजने लगा, लेकिन वोल्टेज अब चेक करूँगा कि यहाँ वोल्टेज सही मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो जिस प्रकार जो आईसी सही था पहले वाला, उस पर वोल्टेज जैसे मिल रहा था, तो क्या कस्टमर आईसी पे वोल्टेज इतना ही मिल रहा है कि नहीं मिल पा रहा है। तो दोनों का वोल्टेज से बराबर होना चाहिए। तो समझिए कि ये डेक बन चुका है, और यहाँ 1.16 और यहाँ पे भी 1.15 बिल्कुल ये सही हो चुका है, और कोई समस्या नहीं इसमें। दोनों कैपेसिटर एक जैसा है। तो चाहे 16 वोल्ट लगा सकते हैं, चाहे 25 वोल्ट लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर 25 वोल्ट बेहतर होगा इसके लिए, जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो फिलहाल मैं लगा कर मैं चेक किया हूँ कि कैसे आवाज़ आया कि नहीं आया है। तो दोनों का आवाज़ मैं मिला रहा हूँ कि दोनों का आवाज़ में कोई डिफरेंस तो नहीं है, और दोनों का आवाज़ कैसे बज रहा है। तो राइट और लेफ्ट को मैं चेक कर लूँ। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।